आज ही डाउटनेट ऐप डाउनलोड करें। डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। डाउनलोड नाउ। हेलो एवरीबॉडी, सो आवर क्वेश्चन, देखिए असर्शन बोला है सम टाइम ए क्रैकिंग साउंड इज हियर्ड व्हाइल टेकिंग ऑफ स्वेटर्स ड्यूरिंग विंटर। देखिए कभी कभी हमें क्रैकिंग साउंड सुनाई देता है जब हम स्वेटर को टेकिंग ऑफ ड्यूरिंग, जब हम विंटर में स्वेटर को टेक ऑफ करते हैं। तो देखिए ये जो बात सही, ये जो असर्शन हमारा बोला है वो बिल्कुल ट्रू है, क्योंकि जब भी हम मान लीजिए कि व्हेन वी वियर, जब भी हम पोलिस्टर या विलन की क्लॉथ्स पहनते हैं इन विंटर, तो क्या होता है, व्हेन वी वियर पोलिस्टर और वुलन क्लॉथ्स क्लॉथ्स फॉर ए पीरियड, तो क्या होता है कि चार्ज जो होता है वो स्टोर हो जाता है क्लॉथ्स में। चार्ज इज स्टोर्ड इन क्लॉथ। तो क्या होता है कि ड्यू टू फ्रिक्शन के कारण फ्रॉम ड्राई स्किन कॉल्ड इलेक्ट्रिसिटी। तो देखिए यहाँ बोला है सम टाइम ए क्रैकिंग साउंड, तो यही जब हम विंटर में जब पोलिस्टर या वुलन की जब क्लॉथ पहनते हैं तो क्या हो जाएगी, चार्ज हमारे जो क्लॉथ्स में वो स्टोर हो जाते हैं, एंड यही फ्रिक्शन के कारण जो हमारा स्किन ड्राई होता है वह इलेक्ट्रिसिटी, वो एक साउंड के रूप में हमें सुनाई देता है जब हम उसे क्लॉथ को जब हम रिमूव करते हैं। तो जब हम क्लॉथ को रिमूव करते हैं तो एक स्टैटिक चार्ज डिस्चार्ज होता है हमारे क्लॉथ से, एंड हमें क्रैकिंग साउंड सुनाई देता है। तो हमारा असर्शन जो बोला है वो बिल्कुल सही है। अब देखिए रीजन क्या बोला है, रीजन द इलेक्ट्रिक डिस्चार्ज टेक प्लेस बिटवीन बॉडी एंड स्वेटर। तो देखिए इलेक्ट्रिक चार्ज डिस्चार्ज होता है, ये भी बिल्कुल सही है। कब, देखिए जब हम क्लॉथ को रिमूव करते हैं, व्हेन वी रिमूव क्लॉथ, द स्टैटिक चार्ज discharge in the surrounding, discharge in the surrounding in form of light and sound, और उसी के चलते क्या होता है कि हमें क्रैकिंग साउंड सुनाई देता है। एंड ये भी जो हमारा बोला है वो बिल्कुल सही है। सो आवर ऑप्शन हो जाएगा, हम लोग का ऑप्शन वो हो जाएगा ऑप्शन 1। assertion एंड रीजन दोनों सही है, एंड रीजन इज द करेक्ट एक्सप्लेनेशन ऑफ assertion। थैंक यू। क्लास 6 से 12 से लेके नीट, IIT, जेईई मेंस और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें डाउटनेट ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स 8400 400 400 पर।